हेलो बच्चों, स्वागत है आपका विद्या किड्स क्लास सेंटर में। देखो बच्चों, ये है बुलडोजर। इसे हिंदी में बुलडोजर कहते हैं। ये मिट्टी और पत्थर हटाता है। ये जमीन समतल करता है। ये निर्माण कार्य में काम आता है। देखो बच्चों, ये है एक्सकवेटर। इसे हिंदी में खुदाई मशीन कहते हैं। इसका लंबा हाथ होता है। ये गड्ढा खोदती है। ये मिट्टी उठाने में काम आती है। देखो बच्चों, ये है डंप ट्रक। इसे हिंदी में डंप ट्रक कहते हैं। ये रेत और मिट्टी ढोता है। इसका पीछे वाला हिस्सा ऊपर उठता है। ये भारी सामान ले जाता है। देखो बच्चों, ये है कंक्रीट मिक्सर ट्रक। इसे हिंदी में सीमेंट मिक्सर ट्रक कहते हैं। यह सीमेंट और पानी मिलाता है। इसका ड्रम गोल गोल घूमता है। ये मकान बनाने में काम आता है। देखो बच्चों, ये है क्रेन। इसे हिंदी में क्रेन कहते हैं। ये भारी सामान उठाती है। इसका हाथ बहुत लंबा होता है। यह ऊंची इमारत बनाने में काम आती है। देखो बच्चों, ये है फोर्कलिफ्ट। इसे हिंदी में फोर्कलिफ्ट कहते हैं। यह गोदाम में चलती है। यह सामान उठाती है। यह छोटी लेकिन ताकतवर मशीन है। देखो बच्चों, ये है रोड रोलर। इसे हिंदी में रोड रोलर कहते हैं। यह सड़क को समतल करता है। इसका पहिया बहुत भारी होता है। यह सड़क बनाने में काम आता है। देखो बच्चों, ये है लोडर। इसे हिंदी में लोडर कहते हैं। यह मिट्टी और रेत उठाता है। इसके आगे बड़ी बाल्टी होती है। यह तेजी से काम करता है। देखो बच्चों, ये है बैक हो लोडर। इसे हिंदी में बैक हो लोडर कहते हैं। इसके आगे और पीछे दोनों ओर काम होता है। ये खुदाई भी करता है। ये सड़क और नाली बनाने में काम आता है। देखो बच्चों, ये है ग्रेडर। इसे हिंदी में ग्रेडर कहते हैं। यह सड़क को बराबर करता है। इसके नीचे लंबा ब्लेड होता है। यह सड़क निर्माण में मदद करता है। देखो बच्चों, ये है क्रॉलर ड्रिल मशीन। इसे हिंदी में ड्रिल मशीन कहते हैं। यह जमीन में छेद करती है। यह मजबूत मशीन होती है। यह बड़े निर्माण में काम आती है। देखो बच्चों, ये है पेवर मशीन। इसे हिंदी में पेवर मशीन कहते हैं। यह सड़क पर डामर बिछाती है। यह सड़क को चिकना बनाती है। यह तेजी से काम करती है। देखो बच्चों, ये है स्किड स्टीयर लोडर। इसे हिंदी में स्किड स्टीयर लोडर कहते हैं। यह छोटी जगह में काम करता है। यह बहुत फुर्तीला होता है। यह निर्माण स्थल पर चलता है। देखो बच्चों, ये है मोबाइल क्रेन। इसे हिंदी में मोबाइल क्रेन कहते हैं। यह पहियों पर चलती है। यह भारी सामान उठाती है। यह अलग अलग जगह काम आती है। देखो बच्चों, ये है कॉम्पैक्टर मशीन। इसे हिंदी में कंपैक्टर मशीन कहते हैं। यह मिट्टी दबाती है। यह जमीन को मजबूत बनाती है। यह निर्माण से पहले काम आती है। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करना न भूलें। धन्यवाद बच्चों।